जी तो दोस्तों, इस वीडियो में हमारे पास स्नो वाइट एग्जीबिशन हॉलैंड लाइन का पेयर है फॉर सेल 35,000 रुपये का, और रोज़ा बुर्की की फ़ीमेल 8,000 रुपये की। क्रिमिनल बैनो हैक्स के दो पेयर अवेलेबल हैं। 18,000 रुपये का फाइनल पेयर है। और वीडियो एंड तक देखेंगे तो वीडियो में आपको पेयर की क्लियर वीडियो भी मिल जाएगी। डीएनए टेस्टेड डायमंड फिंच का पेयर मिल जाएगा 18,000 रुपये में। बहुत ही ज़बरदस्त पेयर है, वीडियो आगे चल के देखेंगे। और ग्रे हेडेड गोल्डन फिंच का पेयर है 10,000 रुपये में। वीडियो के लिए आगे आप वीडियो देख सकते हैं। एग्जीबिशन के भी हमारे पास पेयर अवेलेबल है, बहुत ही खूबसूरत क्वालिटी में मेल है। और एक ब्लू एग्जीबिशन का भी मेल अवेलेबल है, जो एग्जीबिशन ऑस्ट्रेलिया का पेयर है जी। इसकी प्राइस 25,000 रुपये है। येलो में फ़ीमेल है और मेल ग्रीन बॉडी में। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अज़ीमुल्लाह। ये हमारे जो मेल हमने सेल पर लगाए हुए थे, अल्हम्दुलिल्लाह ये 14 पीस सेल हो गए हैं। अभी सिर्फ 3 मेल मज़ीद बकाया पड़े हुए हैं। जिस भाई को चाहिए हो ब्लैक हेडेड येलो गोल्डियन में मेल, तो मुझसे रब्ता करे। कॉमन गोल्डियन का मेल भी अवेलेबल है, ये कार्गो हो गए हैं लाहौर के लिए। अच्छा तो दोस्तों, एक हमारे पास ये डीएनए टेस्टेड पेयर है। मेल जो है वो थोड़ा सा प्लकिंग करता है अपनी, और फीमेल जो है वो येलो रिंग में बैठी हुई है बॉक्स के स्टिक के ऊपर। डीएनए टेस्ट साथ है, रेडी टू ब्रीड है। नेस्टिंग माशाल्लाह से इसने कंप्लीट कर ली हुई है, और फीमेल जितनी अच्छी कंडीशन में आ गई है, उम्मीद है कि ये बहुत जल्द जो है वो लेंग पर आ जाएगी। ये डायमंड फिंच का जो पेयर है वो हमारा मिल जाएगा आप लोगों को फाइनल 17,000 रुपये का। इसके बाद अल्बाइनो हैक्स के दो पेयर हैं, एक क्रीम कलर में और एक अल्बाइनो में। दोनों ही रेड आइज में हैं। बहुत ही ज़बरदस्त आउटस्टैंडिंग साइज़ में पेयर है, नीट है, हेल्दी, एक्टिव, नील टेल फ्लाई सारा ओके है। फाइनल प्राइस जो है वो 18,000 रुपये का पेयर है जी। लोकेशन जो है वो डिस्ट्रिक्ट बावलनगर की है। कार्गो अवेलेबल है, जिन दोस्तों को चाहिए वो नंबर पे रब्ता कर सकते हैं। इसके साथ एक एग्जीबिशन स्नो वाइट का पेयर है फीमेल, ये जो एनजी कलर में नज़र आ रही है पाइड में। ये इसकी एज सिर्फ 5 महीने अभी पट्टी है, पट्टी से तैयार हुई है। इंग्लिश लाइन क्रॉस ब्रीड में फ़ीमेल है ये, जो सैडल वाइट कलर की जिसकी नज़र आ रही है। और मेल जो है वो फुल स्नो वाइट का, और साइज़ जो कंपैरिजन के लिए पेयर छोड़ा हुआ है साथ में ब्लैक चिक वाइट के अंदर। तो ये पेयर जो है स्नो वाइट के इस जंबो साइज़ के मेल के साथ, जो फीमेल एंजी कलर की फ़ीमेल के साथ, ये पेयर फाइनल 25,000 रुपये का पेयर है। अगर किसी दोस्त को चाहिए हो तो मेरे नंबर पे रब्ता कर सकता है। एक्स्ट्रा ऑर्डनरी साइज़ है, हॉलैंड ब्लड लाइन है, जो मेल का साइज़ आपके सामने नज़र आ रहा है। इस क्वालिटी और जंबो साइज़ में जो पेयर है वो बहुत कम है इस टाइम पाकिस्तान के अंदर, रेयर बर्ड है। 25,000 रुपये का पेयर है। जिस दोस्त को चाहिए हो वो मुझसे रब्ता कर ले। अब फीमेल जो राइट साइड में और मेल लेफ़्ट साइड में बैठा है। और इसके साथ ही मेरे पास एग्जीबिशन ऑस्ट्रेलिया का एक बहुत ही खूबसूरत आउटस्टैंडिंग साइज़ का मेल है, अच्छे फीचर का मेल है, बहुत ही ज़बरदस्त है, नेल टेल फ्लाइंग ओके है। और इसी के साथ एक किसी का ही पट्टा है। और एक मेरे पास फ़ीमेल अवेलेबल है रोज़ा बुर्की की। अब ये साइज़ कंपैरिजन आप देख लें, रोज़ा बुर्की से बड़े साइज़ के एग्जीबिशन है। तो रोज़ा बुर्की की जो फ़ीमेल है ये 8,000 रुपये की है, और जो एग्जीबिशन का मेल है ये भी 8,000 रुपये का है। अगर कोई दोस्त एग्जीबिशन के मेल से एक्सचेंज करना चाहता है रोज़ा बुर्की का मेल, तो मुझसे रब्ता भी कर सकता है। इसके साथ ही एक पेयर मेरे पास अवेलेबल है रेड आइज येलो के अंदर एग्जीबिशन साइज़, ये भी रोज़ा बुर्की से बड़े साइज़ के बर्ड है, और मेल जो है वो ग्रीन कलर में है। ये पेयर फाइनल 25,000 रुपये का है। जिस दोस्त को चाहिए वो मुझसे रब्ता कर ले। मेल के फीचर बहुत ही खूबसूरत है, आउटस्टैंडिंग है, और साइज़ मेल फीमेल दोनों का आउटस्टैंडिंग है। कंपैरिजन पीछे रोज़ा बुर्की से मैंने करके आप लोगों को दिखाया था कि बर्ड किस क्वालिटी के किस साइज़ के बर्ड हैं। तो फीमेल जो है वो रेड आइस में है, येलो कलर में, डबल फैक्टर में, और मेल जो है सिंगल फैक्टर में, और मेल जो है वो ग्रीन बॉडी में है। और ये एक ब्रीडर पेयर है येलो गोल्डियन का, ग्रे हेडेड में मेल है, फीमेल जो है वो भी ग्रे हेडेड है। 10,000 रुपये का पेयर है जी। ब्रीड की गारंटी है, फर्टिलिटी की गारंटी है। जिस भाई को चाहिए हो वो मेरे नंबर पे रब्ता कर सकता है। तो एक और पेयर है स्नो वाइट एग्जीबिशन का है। स्नो वाइट टू स्नो वाइट का पेयर है जी। ये 35,000 रुपये का पेयर है। जिस भाई को चाहिए हो मुझसे नंबर पे रब्ता कर सकता है। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ब्रिलियंट साइज़ के बर्ड हैं ये, जो स्नो वाइट जंबो साइज़ है।
और हॉलैंड ब्लड लाइन से ये है, प्योर डच ब्लड लाइन से ब्रीड करवाया हुआ है। बर्ड जो है बहुत ही आउटस्टैंडिंग साइज़ का पेयर है स्नो वाइट का। 35,000 रुपये का पेयर है। जिस भाई को चाहिए वो मुझसे रब्ता कर सकता है। फ़ान के पीस जो थे वो 9 अवेलेबल थे। 9 में से 3 पीस जो है सेल हो गए हैं। पीछे 6 पीस मेरे पास बकाया पड़े हुए हैं फ़ान में। फ़ान जावा का जो पीस है वो 1500 रुपये पीस के हिसाब से 6 पीस अवेलेबल हैं। जिस भाई को चाहिए वो मुझसे रब्ता कर सकता है। आलमोस्ट फ़ीमेल्स मेरा ख्याल है इसमें ज़्यादा हैं, 6 पीसेस जो अवेलेबल हैं उसमें, तो फ़ीमेल्स मोस्टली हैं और 6 पीस अवेलेबल हैं इस टाइम। 1500 रुपये पीस के हिसाब से जिस भाई को चाहिए वो मुझसे रब्ता कर लें। फ़ीमेल्स हैं ज़्यादा फ़ान जावा के अंदर। इसके साथ ये म्यूटेशन की फिंचेस है, टूबी की क्रस्टेड में भी है, सादा भी टूबी के बर्ड हैं और तकरीबन आलमोस्ट ये 8 से 10 बर्ड अवेलेबल हैं। 1000 रुपये पीस के हिसाब से जिस भाई ने रब्ता लेना हो वो सारे के सारे पीस उसको 1000 रुपये पीस के हिसाब से मिल जाएंगे। साइज़ भी इनका अच्छा है, नॉर्मल ज़ेब्रा फिंच से बड़ा साइज़ है इनका फिंचेस का। तो ये 1000 रुपये पीस के हिसाब से मिल जाएंगे जी। जिस भाई ने ट्रिपल ब्लैक की वर्किंग करनी है उनके लिए बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी बर्ड है और इसमें क्रस्टेड भी अवेलेबल है। फुल ऑरेंज का वर्किंग पेयर है जी। मेल जो है वो ब्लैक फेस में है, स्प्लिट ऑरेंज ब्रेस्टेड है, ब्लैक ब्रेस्टेड है और फीमेल जो है वो फुल ऑरेंज की है। इसमें OBBB और BF की फ़ीमेल है जी। ये पेयर जी फ़ाइनल मिलेगा जी 6000 रुपये का पेयर है। जिस भाई को चाहिए मुझसे रब्ता कर ले। 6000 रुपये में ये पेयर मिल जाएगा। इसके साथ ही हमारे पास ये मेल अवेलेबल हैं 3 डिफरेंट कलर में, बहुत ही खूबसूरत आउटस्टैंडिंग बर्ड हैं और म्यूटेशन के मेल हैं। 5000 रुपये पीस के हिसाब से जिस भाई को चाहिए वो सिर्फ 3 पीस अवेलेबल हैं इस टाइम, बाकी सारे सेल हो गए हैं। 3 बर्ड अवेलेबल हैं, बाकी सारे बर्ड सेल हो गए हैं। इसके जी 5000 रुपये पीस के हिसाब से जिसको चाहिए वो मुझसे रब्ता कर लें। कार्गो अवेलेबल है ऑल ओवर पाकिस्तान। तो जिन दोस्तों को वीडियो अच्छी लगी हो वो लाइक कमेंट लाजमी किया करें और वीडियो लेट आने के लिए मैं माज़रत करता हूँ क्योंकि बिज़ी होने की वजह से वीडियो नहीं बना सकता बहुत ज़्यादा। हफ्ते में एक वीडियो बड़ी मुश्किल से ही कैप्चर की जाती है।